हमने अभी पोहा बनाया है, पोहा लाया है घर से। इतनी बड़े से है खराब होना है आदि भाई लोग कितना सामान लाए ये लोग देखो खाने के लिए। ये देखो मैंने ऑर्डर किया और मेरा ये खाने लग गया। इसका फोटो निकाल। कौन है रे ये? कौन है? ये इडली सांभर खराब होना है। जॉली सर ये देखो कैसे खा रहे हैं। मैं तो घर का खाना खा रहा हूँ। अबे इधर है पूजा। अरे क्या